हमारे मुआशरे की मुनाफ़क़त देखें कि लड़का नेक नमाज़ी है लेकिन है गरीब, तो ठुकरा देते हैं कि लड़की खाएगी कहाँ से। और लड़का सारे ज़माने के गुनाह करता है लेकिन है मालदार, तो ये कहकर बेटी दे देते हैं कि अल्लाह हिदायत देगा। तो जो मौला इसे हिदायत देने पर कादिर है, वो उसे रिज़्क देने पर कादिर नहीं। कैसी मुनाफ़क़त है यार। किसी शायर ने कहा था, उसने कहा था कि मेरी गुर्बत ने किया मुझको ज़मा